الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وقال النبي صلى الله عليه وسلم التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء وقال في حديث آخر التجار يحشرون يوم القيامة فجارا إلا من اتقى وبر وصدق أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم بزرگوں اور عزیز ساتھیوں, اسلام ایک مکمل نظام حیات ہے. زندگی کے ہر شعبے میں مذہب اسلام ہماری رہنمائی کرتا ہے. اسلام کے پانچ شعبے ہیں: عبادات, ایمانیات, معاملات, معاشرت اور اخلاق. ان پانچوں شعبوں کی مکمل رہنمائی مذہب اسلام میں موجود ہے. ہم مسلمان سمجھتے ہیں کہ مذہب کے اندر صرف نماز روزے کا مسئلہ بیان کر دیا گیا, ایمان کے احکام بیان کر دیے گئے, اور اس کے علاوہ معاملات میں, کاروبار میں ہم آزاد ہیں, جیسے چاہیں کر لیں, جیسے چاہیں اپنے معاملات کو نبھا لیں, یہ ہمارے اختیار میں. یہ ہماری غلط فہمی ہے. پچھلے ہفتے تفصیل سے بیان کر دیا گیا کہ مذہب اسلام نے جس طریقے سے ایک مسلمان پر نماز فرض کی ہے, روزہ فرض کیا ہے, حج اور زکوٰۃ کو فرض قرار دیا ہے, اسی طریقے سے حلال روزی کمانا بھی فرض ہے. حلال روزی کمانے کے بہت سے ذریعے ہیں. ایک اہم ذریعہ تجارت ہے, بزنس ہے. اسلام کے اندر حلال روزی کمانے کی ترغیب دی گئی ہے, اس کا حکم دیا گیا ہے. تو ہمیں اور آپ کو حلال روزی کمانے کی فکر کرنی ہے, اس کے لیے محنت کرنی ہے. بہرحال تو میں عرض کر رہا تھا کہ تجارت حلال روزی کمانے کا ایک بہت ہی اہم ذریعہ ہے. اس تجارت کو اگر ہم اسلامی احکام کی روشنی میں کریں گے تو انشاءاللہ ہماری یہ تجارت جو ایک دنیاوی کام ہے وہ بھی دینی کام میں شامل ہو جائے گی. بہت سے لوگ تجارت کرتے ہیں, اپنا کاروبار کرتے ہیں, لیکن اس میں حلال و حرام کی تمیز نہیں کرتے. یہ نہیں سوچتے کہ ہمارے پاس جو مال آ رہا ہے وہ حلال ہے یا حرام. ہم جو تجارت کر رہے ہیں, بزنس کر رہے ہیں, شریعت میں اس کی اجازت ہے یا نہیں ہے, اس کا طریقہ کیا ہے, تو یہ ساری چیزیں ہم معاملات کے اندر بھول جاتے ہیں. حالانکہ اسلام میں جس طریقے سے نماز روزے کے احکامات بیان کیے گئے ہیں, اسی طریقے سے تجارت کے احکامات, اس کے اصول و ضوابط بھی اسلام میں بیان کیے گئے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت کرنے والوں کی فضیلت بیان فرمائی. میں نے حدیث پڑھی آپ کے سامنے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ
التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء, کہ جو تاجر, جو بزنس مین, جو تاجر ایمانداری کے ساتھ, سچائی کے ساتھ کام کرتا ہے, قیامت کے دن وہ نبیوں کے ساتھ ہوگا, صدیقین کے ساتھ ہوگا, شہیدوں کے ساتھ ہوگا. ایک دوسری حدیث میں فرمایا التجار یحشرون یوم القیامۃ فجارا, کہ تاجر لوگ قیامت کے دن فاسق اور فاجر بنا کر اٹھائے جائیں گے. الا من اتقى وبر وصدق, مگر جو آدمی تجارت کرنے میں تقوی اختیار کرتا ہوگا, جو آدمی تجارت میں نیک نیتی سے کام کرتا ہوگا, جو آدمی تجارت میں سچائی سے کام لیتا ہوگا, اس کا معاملہ ایسا نہیں ہوگا. تو ان دونوں حدیثوں سے معلوم ہوا کہ تجارت کرنے والے اور بزنس کرنے والے لوگ دو طرح کے ہوتے ہیں. ایک تو وہ جن کی نیت نیک ہوتی ہے, جو ارادہ اچھا رکھتے ہیں اور ایمانداری کے ساتھ, سچائی کے ساتھ تجارت کرتے ہیں, اپنے بزنس میں امانتداری کو قائم رکھتے ہیں, تو ایسے تاجروں کا حشر اچھا ہوگا, ان کو اچھے مقامات ملیں گے. اور دوسرے لوگ وہ ہیں جو اپنی تجارت میں, کاروبار میں, اپنے بزنس میں جھوٹ بولتے ہیں, دھوکہ دیتے ہیں, دغا بازی سے کام کرتے ہیں, خیانت کرتے ہیں, تو ان لوگوں کا حشر بھی برا ہوگا. تو حدیث سے معلوم ہوا کہ ہمیں اپنی تجارت نیک نیتی سے کرنی ہے, اپنی تجارت اس مقصد سے کرنی ہے کہ ہم اس تجارت کے ذریعے اپنا پیٹ بھریں گے, اپنے بال بچوں کی پرورش کریں گے, اور اس تجارت سے جو نفع ہوگا اس کو دینی کاموں میں خرچ کریں گے. اگر ہماری تجارت سے یہ مقصد ہوگا تو پھر ہماری یہ تجارت دنیا میں بھی نفع بخش ہوگی اور آخرت میں بھی اس کے اچھے نتائج سامنے آئیں گے. اور اگر ہماری تجارت میں یہ چیزیں نہیں ہوں گی تو وہ تجارت دنیا میں بھی بربادی کا سبب ہے اور آخرت میں بھی اس کا بڑا نقصان ہے. تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث کے اندر اچھے اور امانتدار تاجروں کی فضیلت بیان فرمائی. ایک حدیث میں آپ نے فرمایا کہ اگر آدمی تجارت کرنے میں سچ بولتا ہے اور جس مال کی وہ تجارت کر رہا ہے اس کو اچھی طریقے سے بیان کر دیتا ہے, اس کے اندر جو کمزوری ہے, عیب ہے, اس کو بتلا دیتا ہے, تو فرمایا ایسے لوگوں کی تجارت میں, بزنس میں اللہ برکت دیتے ہیں. اور جو مال کے عیب کو چھپاتے ہیں, اس کے اندر کی کمی کوتاہی کو بیان نہیں کرتے, جھوٹ بولتے ہیں, تو فرمایا کہ ان لوگوں کی تجارت میں, بزنس میں برکت نہیں ہوتی ہے, برکت ختم کر لی جاتی ہے. تو یہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ہدایات عطا فرمائی ہے تجارت کرنے والوں, بزنس کرنے والے لوگوں کو. تو ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اپنا کاروبار کریں, تجارت کریں, دکانداری کریں, بزنس کریں, اس میں ان باتوں کا خیال رکھیں. علماء کرام نے قرآن و حدیث کی روشنی میں اسلامی تجارت کے چند اصول بیان فرمائے, کچھ رولز ہیں کہ اگر ان کو ہم پابندی کے ساتھ عمل میں لائیں گے تو پھر انشاءاللہ ہماری یہ تجارت دنیا میں بھی نفع دے گی اور آخرت میں بھی نفع دے گی. میں مختصراً آپ حضرات کے سامنے عرض کرتا ہوں. سب سے پہلی چیز کہ ہم تجارت کریں, کاروبار کریں, اس کے اندر سچائی کو اختیار کریں, ہمیشہ اس میں سچ بولیں. جھوٹ بول کر کے ہم چاہیں کہ ہماری تجارت بڑھ جائے گی اور بزنس بہت آگے چلا جائے گا, تو یہ ہماری بے وقوفی ہے.
थोड़ी देर के लिए हमें लगेगा कि कारोबार बहुत आगे जा रहा है, लेकिन इसका नुकसान दुनिया में भी है और आखिरत में भी है। तो हम अपनी तिजारत में हमेशा सच बोलें, सच्चाई को इख्तियार करें, झूठ हरगिज ना बोले। नंबर दो कि हम अपनी तिजारत के अंदर अमानतदारी से काम लें। हम जिस चीज का कारोबार कर रहे हैं, जो तिजारत कर रहे हैं, जिस चीज को हम बेच रहे हैं, उसके अंदर जो भी खूबी है, खामी है, उसको बयान कर दे। सामने वाले को हम धोखे में ना रखें, उसके अंदर कोई ऐब हो और हमने उसको नहीं बताया और हम समझ रहे हैं कि इस तरीके से हम बड़े होशियार हो गए, अकलमंद हो गए, तो मेरे अजीजों याद रखो, ये बहुत बड़ी नादानी है, ये अकलमंदी नहीं है। इसका खसारा दुनिया में भी होगा और आखिरत में भी होगा। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब तुम किसी चीज को बेचो तो उसका ऐब बयान कर दो, सामने वाले को धोखे में ना रखो। आप अलैहिस्सलाम का गल्ले के ढेर के पास से गुजर हुआ, आपने उस गल्ले के ढेर में अपना हाथ दाखिल किया तो अंदर देखा गल्ले के अंदर कुछ नमी है, ऊपर गल्ला सूखा हुआ है और अंदर भीगा हुआ है। तो उस सहाबी से हुजूर ने पूछा कि ये क्या है? सहाबी ने कहा, या रसूलल्लाह, बारिश हो गई थी, ये गल्ला और अनाज भीग गया था, इसलिए मैंने इसको छुपा दिया और ऊपर से सूखा हुआ गल्ला रख दिया। तो हुजूर ने फरमाया, तुमने इसको जाहिर क्यों नहीं किया ताकि खरीदने वाला देख लेता ये भीगा हुआ है, इस तरीके से तो तुम धोखा दे रहे हो। तो नबी ने फरमाया कि जो धोखा दे उसका मुझसे कोई ताल्लुक नहीं। तो तिजारत के अंदर अमानतदारी, जिस चीज को हम बेच रहे हैं, जिस चीज की बिजनेस कर रहे हैं, उसकी हम अच्छाई और बुराई को सामने वाले के सामने बयान कर दे, उसको बतला दे कि इसके अंदर ये कमी है, ये खराबी है। सामने वाले की मर्जी, वो लेना चाहे तो ले सकता है और नहीं लेना चाहे तो ना ले सकता है, लेकिन हमें उसको धोखे में नहीं रखना है। नंबर चार कि हमें और आपको तिजारत करते समय नाप तौल में कमी नहीं करनी। बहुत सारे लोग इस चीज के आदि हो गए कि नाप तौल में कमी करते हैं, ये आम जहन और सोच बन गई है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में ऐसे लोगों के बारे में जो नाप तौल में कमी करते हैं, हलाकत की, बर्बादी की धमकी दी है। अल्लाह ने फरमाया, वैलुल लिल मुतफ्फिफीन अल्लज़ीना इज़ा तआलू अला अन्नास यस्तौफून وَإِذَا قَالُوهُمْ أَوَّزَنُوهُمْ يُقْصِرُونَ أَلَا يَظُنُّ أُولَٰئِكَ أَنَّهُمْ مَبْعُوثُونَ لِيَوْمٍ عَظِيمٍ يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ। اللہ فرماتے ہیں ہلاکت ہے، بربادی ہے ان لوگوں کے لیے جو ڈنڈی مارتے ہیں، ناپ تول میں کمی کرتے ہیں۔ ان کا حال کیا ہوتا ہے کہ جب وہ دوسروں سے لیتے ہیں تو پورا پورا لیتے ہیں، और जब खुद तोलते हैं, वजन करते हैं, तो उसमें कमी कर देते हैं। फरमाया, ऐसे लोगों का ख्याल है कि वो उठाए नहीं जाएंगे, क्या वो अल्लाह के यहाँ जमा नहीं किए जाएंगे एक बड़े दिन में, कयामत के दिन जब अल्लाह के सामने सारी इंसानियत खड़ी होगी, उस वक्त को ये भूल गए। तो इस कुरान की आयत से मालूम हुआ कि हमें और आपको नाप तोल में कमी नहीं करनी। जब हम तोले तो पूरा पूरा तोले, जिस तरीके से अपना हक वसूल करते हैं तो पूरा पूरा लेते हैं, तो सामने वाले को भी जब हम दे तो पूरा का पूरा तोले। बल्कि हुजूर ने तो हदीस में हुक्म दिया कि जब तुम वजन करो तो ज्यादा वजन करो, जब तुम किसी को तोल करके दो तो ज्यादा तोल करके दो, तुम्हारा पलड़ा झुका हुआ होना चाहिए। ये हदीस में नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया।
लेकिन अगर किसी का दिल इतना बड़ा नहीं है, वो ज्यादा नहीं दे सकता, तो इतना तो जरूरी है कि पूरा पूरा तोले, कमी ना करे, उसमें डंडी ना मारे। उसके बाद जिस चीज का ख्याल रखना है वो ये कि हम कारोबार करते समय ऐसा ना हो कि हम बिल्कुल अपने बिजनेस में डूब करके रह जाएं और अल्लाह के हक का कोई ख्याल ना हो। कारोबार के साथ साथ हमें अल्लाह के हक का भी ख्याल रखना है, अपनी नमाज की भी पाबंदी करनी है, दूसरी इबादतों की भी पाबंदी करनी है। ऐसा ना हो कि हम बिजनेस में इतना डूब गए कि हमारी नमाज कज़ा हो रही है, रोजे छूट रहे हैं, जमात छूट रही है, ना मस्जिद में जा रहे हैं, ना उलमा के पास बैठ रहे हैं, ना दीनी मजलिस में बैठने की फुर्सत है, ना कुरान और हदीस की तालीम सुन रहे हैं, इतना भी हमें उसमें गर्क नहीं होना है। ऐसा ना हो कि हम अपनी दुनिया बनाने के चक्कर में आखिरत को बर्बाद कर दें। तो हमें कारोबार करना है और उसके साथ साथ अल्लाह के हक का ख्याल भी रखना है। सहाबा किराम का यही मामूल था कि वो कारोबार भी करते थे, लेकिन जब दीन का कोई तकाजा आ जाता था तो वो अपने कारोबार को छोड़ देते थे, फिर काम की और बिजनेस की कोई फिक्र उनको नहीं होती थी। तो हमारा और आपका भी ये मामूल होना चाहिए कि हम कारोबार करें, दुकानदारी करें, बिजनेस करें, तिजारत करें, लेकिन जब अजान हो तो फौरन दुकान को, कारोबार को बंद करके मस्जिद की तरफ दौड़ पड़े, नमाज के लिए आ जाएं। जब दीन का कोई तकाजा आ जाए तो हम कारोबार को छोड़कर दीन के उस तकाजे को पूरा करें, यह भी जरूरी है। जब हम अपने कारोबार के तकाजे को भी पूरा करेंगे, बिजनेस भी देखेंगे और अल्लाह के हक का भी ख्याल रखेंगे, तो अल्लाह तबारक व तआला हमारे उस बिजनेस में बरकत अता फरमाएंगे। हम सोचते हैं कि थोड़ी देर के लिए नमाज पढ़ने आएंगे, 15-20 मिनट के लिए दुकान बंद हो जाएगी तो नुकसान हो जाएगा, यह हमारी जाहिरी सोच है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ऐसा नहीं करते। क्या हम नमाज पढ़ने आएंगे तो अल्लाह हमारे कारोबार में कमी कर देंगे? ये नहीं हो सकता। हम नमाज पढ़ने आएंगे, अल्लाह के हक को पूरा करने आएंगे, अल्लाह हमारे बिजनेस में बरकत दे देगा। थोड़ा कमाएंगे लेकिन हलाल कमाएंगे, उसके अंदर सुकून होगा, दिल मुतमईन होगा। और अगर हमने बहुत ज्यादा कमा लिया लेकिन अल्लाह के हक का ख्याल नहीं रखा, तो लाख पैसा आ जाए हमारा दिल मुतमईन नहीं रह सकता। तो हमें कारोबार भी करना है, बिजनेस भी करना है और साथ साथ अल्लाह के हक का ख्याल भी रखना है। उसके बाद जिस चीज का हमें ख्याल रखना है तिजारत करते हुए, बिजनेस करते हुए, वो ये है कि हम गरीबों का भी ख्याल रखें। अल्लाह ने हमें दिया है तो हम उसमें से गरीबों की, जरूरतमंदों की जरूरत को पूरा करें। ऐसा ना हो कि बस माल जमा कर रहे हैं, कमा रहे हैं और अपने पॉकेट को भर रहे हैं, बैंक बैलेंस जमा हो रहा है, बस अपने बच्चों को, घर को देख रहे हैं और गरीबों का कोई ख्याल नहीं। तो हमें गरीबों का भी ख्याल रखना है, सदका खैरात भी करना है और पाबंदी के साथ जो अल्लाह ने ज़कात फ़र्ज की है उसको भी हर साल निकालते रहना है। जब इस तरह करेंगे तो हमारी बिजनेस और हमारे कारोबार में तरक्की होगी। तो हमें गरीबों का भी ख्याल रखना है। एक अगली चीज जिसका हमें तिजारत में, बिजनेस में ख्याल रखना है वो ये है कि हमें अपना लहजा नरम रखना है, ग्राहक के साथ, कस्टमर्स के साथ नरमी से बात करनी है, लहजे को नरम रखना है, अपने अखलाक को अच्छा बनाना है। क्योंकि कोई भी बिजनेस और कारोबार अखलाक के बगैर नहीं चल सकता। अगर हम ग्राहक के साथ, खरीदार के साथ अखलाक से पेश आएंगे और अच्छी तरीके से उससे मुलाकात करेंगे, अच्छी तरीके से उससे सौदा करेंगे, तो वो अगली बार भी हमारी दुकान पर आएगा, अगली बार भी उसकी ख्वाहिश होगी कि वह हमारे साथ सौदा करे। और अगर वो हमारी दुकान पर आया और हमने उसको सख्त लहजे में बात की
उससे हमने अच्छा बर्ताव नहीं किया तो अगली बार वो हमारी दुकान की तरफ रुख भी नहीं करेगा, दूसरों के पास चला जाएगा। तो अपने पास ग्राहक को बुलाने का और अपने पास कस्टमर्स बढ़ाने का सबसे मुअस्सर तरीका है कि हम अपने अखलाक को अच्छा बनाएं, नरम लहजे में सामने वाले से बात करें। कोई अगर हमसे उधार मांग रहा है तो हम उसको उधार भी दे दें, कोई हमसे कर्ज मांगने आ रहा है तो हम उसको कर्ज भी दे दें। ये हमारे अखलाक होने चाहिए। किसी को हमने कर्ज दिया है उससे अब मुतालबा करना है, तकाजा करना है, तो उसमें भी अपना लहजा नरम रखे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो आदमी कर्जदार को मोहलत देता है, उसके साथ नरमी करता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसके साथ खैर का मामला फरमाते हैं, अल्लाह उसकी तिजारत को बढ़ाते हैं। और एक हदीस में फरमाया कि जो लोगों को कर्जदार को मोहलत देता है या कर्जा माफ कर देता है तो अल्लाह उसको कयामत के दिन गम से घुटन से उसकी हिफाजत फरमाएंगे। तो हमें कारोबार करते समय इस बात का भी ख्याल रखना है कि हम अपने ग्राहक के साथ और जो हमारे कारोबारी दोस्त हैं, बिजनेस पार्टनर्स हैं, उनके साथ हम अच्छा मामला करें, नरम लहजे में उनसे बात करें। कोई कर्ज मांगने आ रहा है तो उसको दे दे, अल्लाह का शुक्र अदा करे कि अल्लाह ने हमें इस लायक बनाया, दूसरे हमसे मांग रहे हैं, ये इस पर अल्लाह का शुक्र अदा करे। अल्लाह का करम है, अल्लाह का फजल है कि अल्लाह ने हमें देने वालों की लाइन में रखा, लेने वालों की लाइन में नहीं रखा, तो इस पर हम अल्लाह का शुक्र अदा करें। और अगर नहीं है हमारे पास तो हम उससे नरम लहजे में माजरत कर ले कि भाई अभी नहीं है, फिर कभी इंशाअल्लाह होगा तो आपको देंगे, फिर आपकी मदद करेंगे। ये ना हो कि कोई हमारे पास मांगने आ रहा है, कोई ज़रूरतमंद आ रहा है और हमको हम उसको भगा दें, हम उसको सख्त लहजे में बोल दें, इस पर अल्लाह की पकड़ आ सकती है। न मालूम किस गरीब और किस ज़रूरतमंद की दुआ हमको लग जाए, अल्लाह हमारा बेड़ा पार कर दे। तो हर ज़रूरतमंद के साथ नरम लहजा इख्तियार करना है। नवाज़ देवबंदी एक बहुत बड़े शायर हैं, उन्होंने एक शेर कहा कि अमीरों कुछ ना दो, ताने तो मत दो इन फ़कीरों को। यानी जो मांगने वाले लोग ज़रूरतमंद फ़कीर मिस्कीन आ रहे हैं उनको कुछ नहीं दे रहे आप, तो उनको ताने भी मत मारो कि मांगने चले आते हैं, कोई और काम ही नहीं है, हमारा ही घर दिखाता और मोहल्ले में लोग नहीं है, इस तरह की बातें उनको ना कहे। तो उन्होंने कहा कि अमीरों कुछ ना दो, ताने तो मत दो इन फकीरों को, जरा सोचो अगर मंजर बदल जाए तो क्या होगा। मंजर बदल जाए, हम जरूरतमंद हो जाए, सामने वाला मालदार बन जाए, उसके पास पैसा आ जाए, हम फकीर बन जाए, उस वक्त क्या मामला होगा। तो फरमाया उन्होंने कहा कि अमीरों कुछ ना दो, ताने तो मत दो इन फकीरों को, जरा सोचो अगर मंजर बदल जाए तो क्या होगा। तो हमें इस बात का भी ख्याल रखना है कि कोई अगर हमसे ज़रूरत पूरी करने के लिए कह रहा है, मदद के लिए आया है, तो उसकी मदद करे और उसके साथ नरम लहजे में बात करे। उसके बाद एक बहुत ही अहम और ज़रूरी चीज़ है, वो ये कि हम हराम तिजारत से बचें। हम जो भी बिजनेस करें उसमें हराम चीज़ ना हो, हराम तरीक़ा ना इख्तियार करें। हराम चीज़ें मसलन शराब है, खंजीर है, हीरोइन है, अफ्यून है, चरस है, गांजा है, इस तरीके से लॉटरी है, सट्टाबाजी है और म्यूज़िक के आलात हैं, ये सारी वो चीज़ें जो शरीयत इस्लामिया के अंदर हराम हैं, तो इनकी तिजारत और बिजनेस करना भी हराम है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह और उसके रसूल ने जिस चीज़ की तिजारत को हराम करार दे दिया उस चीज़ की कीमत भी हराम है। जब बिजनेस उसकी हराम है तो उससे जो कीमत आएगी, नफ़ा होगा, वो भी हराम होगा। उससे हम अपने बच्चों की परवरिश करेंगे तो हमारे बच्चों के अंदर खैर नहीं आ सकती,
फिर हमारे बच्चे दीनदार नहीं बन सकते, फिर हमारे बच्चे नेक काम नहीं कर सकते, हमारा अपना दिल नहीं लगेगा नेक काम करने में अगर हमारी तिजारत हराम हो गई। तो हमें बिजनेस करना है, लेकिन उसमें इस चीज का ख्याल रखना है कि हम जो बिजनेस कर रहे हैं उसमें हराम चीज ना हो, हराम तरीका इख्तियार ना करें, तो इससे बचना है। हम हलाल कमाएंगे, थोड़ा कमाएंगे, अल्लाह उसी में बरकत दे देगा, और हराम हम करोड़ों कमा लेंगे लेकिन उसमें बरकत नहीं होगी, हमारे दिल के अंदर सुकून नसीब नहीं होगा, घर के अंदर रूहानियत खत्म हो जाएगी। तो हलाल कमाना है चाहे थोड़ा ही हो, हराम से बचना है चाहे वो लाखों में करोड़ों में, तो इस चीज का ख्याल रखना है। और एक और भी जरूरी चीज है, वो ये कि कारोबार करने वाले लोग, दुकानदारी करने वाले लोग, बिजनेस करने वाले लोग अपनी दुकान को सुबह सवेरे खोले, ये भी बहुत अहम चीज है। देखा जाता है कि गैर मुस्लिम की दुकान फजर की अजान से पहले खुल जाती है और मुसलमान सोते रहते हैं, पड़े रहते हैं, जब सूरज सर पर चढ़ जाता है उस वक्त इनकी नींद खुलती है, उस वक्त इनकी दुकान खुलती है। तो तिजारत में बरकत कहां से होगी? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इस उम्मत की बरकत अल्लाह ने सुबह के वक्त में रखी है। जो आदमी सुबह के वक्त कारोबार करेगा, सुबह के वक्त दुकान खोलेगा, सुबह के वक्त बिजनेस में हाथ लगाएगा, उसके काम में बरकत होगी, उसके काम में अल्लाह नफा ज्यादा देंगे। नबी अलैहिस्सलाम का मामूल भी यही था कि जब आप कोई छोटा या बड़ा लश्कर रवाना फरमाते थे तो सुबह के वक्त में फरमाते थे। एक सहाबी हैं हजरत सखरा रजी अल्लाह अन्हु, वो जब अपना कारोबार के लिए लोगों को भेजते थे, काफला रवाना करते थे, तो सुबह के वक्त में करते थे, जिसकी वजह से वो बड़े मालदार हो गए, अल्लाह ने उनकी तिजारत को आसमान तक पहुंचा दिया। तो ये सुबह के वक्त जल्दी कारोबार शुरू करने की बरकत थी। तो मुसलमानों को इस चीज का ख्याल रखना चाहिए कि वो अपना कारोबार सुबह के वक्त से शुरू करे, सुबह के वक्त अल्लाह ने बरकत रखी है। कितना अच्छा माहौल होगा जब एक मुसलमान सुबह को उठेगा, वजू करके नमाज पढ़ेगा, अल्लाह से दुआ करेगा, फिर उसके बाद दुकान खोलेगा, तो उसकी बरकत क्या होगी हम और आप समझ सकते हैं। अब 9 बजे 10 बजे हम उठ रहे हैं मनहूसों की तरह, मनहूस चेहरा बना हुआ है और उसी से हम अपना कारोबार शुरू कर रहे हैं, उसमें बरकत नहीं हो सकती। बरकत उस वक्त होगी जब हम सुबह सवेरे अल्लाह का नाम लेंगे, नमाज पढ़ेंगे, दुआ करेंगे और फिर अपने काम में हाथ लगाएंगे, तो इंशाअल्लाह ज्यादा काम हमारा थोड़े वक्त में हो जाएगा और बरकत के साथ होगा। तो इस चीज का भी ख्याल रखना है, सुबह सवेरे का माहौल बनाना चाहिए। हमारे मुल्क में इसका माहौल नहीं है, मार्केट 10 बजे से खुलती है। तो ऐसी जगह पर भी अगर कोई मुसलमान सुन्नत की नीयत से सुबह सवेरे दुकान खोलेगा तो अल्लाह उसमें बरकत देंगे, सुन्नत पर अमल करने की वजह से। और अगर सारे मुसलमान इसका माहौल बना ले, हर मुसलमान सुबह सवेरे दुकान खोले तो एक माहौल बन जाएगा, फिर आसान हो जाएगा काम। तो सुबह सवेरे अपना कारोबार शुरू करना है, इसका ख्याल रखना है। ये सारी बातें जो अभी तक हुई इनका ताल्लुक दुनिया की तिजारत से था, लेकिन मुसलमान की असल तिजारत दुनिया नहीं है, असल तिजारत आखिरत की तिजारत है। उसके लिए ज्यादा फिक्रमंद होने की जरूरत है। हम दुनिया की भी तिजारत करें और साथ साथ आखिरत की जो लाजवाब तिजारत है, जो कभी खत्म नहीं होगी, जिसका नफा हमेशा के लिए फना नहीं है, उस तिजारत में भी हमें मेहनत करनी है, कोशिश करनी है। अल्लाह ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनु हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम, ए ईमान वालो क्या मैं तुम्हें वो तिजारत ना बताऊं जो तिजारत तुम्हें अजाब अलीम से, दर्दनाक अजाब से छुटकारा दिला सकती है। वो तिजारत क्या है? तुमिनून बिल्लाह, अल्लाह पर ईमान रखते हो, व रसूल और उसके रसूलों पर, अल्लाह पर ईमान हो, उसके रसूलों पर ईमान हो। वो तुजा मिथुन फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में तुम जिहाद करते हो अपने माल के जरिए, अपनी जान के जरिए, ये तिजारत आखिरत वाली तिजारत है। तो हमें दुनिया की तिजारत का भी ख्याल रखना है और आखिरत की भी तिजारत का ख्याल रखना है। तो मेरे अजीजों,
पूरी बात का खुलासा ये है कि हमें रिज़्क़े हलाल कमाना है और रिज़्क़े हलाल कमाने का एक बेहतरीन ज़रिया तिजारत है। आदमी नौकरी करे, मुलाजमत करे, उसके अंदर वो नफ़ा नहीं है, तिजारत के अंदर ज़्यादा नफ़ा है। हमारे उस्ताद मोहतरम एक बात फरमाया करते थे कि बड़े नौकर बनने से अच्छा है आदमी छोटा मालिक बन जाए। बड़े नौकर बनने से अच्छा है कि आदमी छोटा मालिक बन जाए। हम किसी कंपनी में जॉब करें, मुलाजमत करें, चाहे हम वहाँ के सुपरवाइज़र बन जाए, मैनेजिंग डायरेक्टर बन जाए, लेकिन हम वहाँ नौकर हैं, हमारी हैसियत नौकर की है, हम मालिक नहीं हो सकते। और हम अपना कारोबार कर रहे हैं, एक छोटा सा ठेला लगा रहे हैं, छोटी सी दुकान हमारे पास है, उसके हम मालिक हैं, कोई वहाँ दादागिरी नहीं चला सकता। और हम कंपनी में बड़ी से बड़ी पोस्ट पर है, वहाँ हम नौकर हैं, वहाँ हमें उसके मातहत काम करना होगा। तो तिजारत का एक फ़ायदा यह है कि हम दुनिया के भी तकाजे पूरे कर लेंगे और अपनी आखिरत के तकाजे, दीन के तकाजे को भी पूरा कर सकते हैं। हम किसी के यहाँ कारोबार कर रहे हैं तो नमाज पढ़ने के लिए हमें उसकी इजाज़त लेनी होगी, हमें दीनी काम करने के लिए उससे परमिशन लेनी होगी। और अगर हमारा अपना काम है, चाहे वो छोटा है, किसी से परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं। अजान हुई, हमने शटर गिराया, नमाज पढ़ने के लिए आ गए। दीन का कोई तकाजा है, कहीं दीनी मजलिस लग रही है, हमने कारोबार बंद किया, दीनी मजलिस में शरीक हो गए, तो कोई हम पर दादागिरी नहीं चला सकता। और अगर हम किसी के यहाँ मुलाजमत कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं, तो वहाँ हम नौकर हैं, जैसा वो चाहेगा हमें वैसा करना पड़ेगा। वो चाहेगा तो हम नमाज पढ़ेंगे, वो चाहेगा तो हम वक्त पर नमाज नहीं पढ़ सकते। तो ये तिजारत की बहुत बड़ी अहमियत है, इसकी बहुत सारी फजीलत हदीस में बयान फरमाई गई। नबी अलैहिस्सलाम खुद भी तिजारत करते थे, बैसत से पहले, नबी बनने से पहले आपने तिजारत का सफ़र किया, इसी तरीके से नबी बनने के बाद आपने सफ़र तो नहीं किया लेकिन तिजारत में आप हिस्सा लेते थे। सहाबा किराम तिजारत करते थे, हमारे सारे बुज़ुर्ग तिजारत करते थे, आज भी हमारे बड़े बड़े उलमा तिजारत करते हैं। तो तिजारत में अल्लाह ने बरकत भी रखी है और तिजारत के अंदर हमारा दीनी नुकसान भी नहीं होगा, हम दुनिया का भी फ़ायदा कमाएंगे और दीन का भी फ़ायदा कमाएंगे। तो ये चंद उसूल बयान किए गए हैं, इंशाअल्लाह अगर हम इनका ख्याल रखते हुए अपने कारोबार को करेंगे, बिजनेस करेंगे, तो हमें दिल का सुकून भी नसीब होगा, इत्मीनान भी नसीब होगा और हमारी तिजारत नफा बख्श भी होगी, हम दुनिया में भी कामयाब होंगे, आखिरत में भी कामयाब होंगे। अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों को हलाल रोज़गार नसीब फरमाए, अल्लाह तमाम मुसलमानों के कारोबार में बरकत अता फरमाए, सबके बिजनेस में अल्लाह ताला तरक्की अता फरमाए। जो बातें कही गई हैं उस पर हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।